तो हेलो बच्चों, कैसे हो तुम सब। देखो मेरे पास में आज तीन गुड़िया है और मैं बताऊं, देखो मेरे पास में क्या क्या है। ये देखो यहाँ पर इतनी सारी ट्रक है, झस्से भी है, इतनी सारी चीजें हैं। लेकिन अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपन इन तीनों गुड़िया को छिपाएंगे। मैं इनको छिपाऊंगा, मेरा फ्रेंड आएगा फिर इनको ढूंढेगा। देखते हैं वो ढूंढ पाता है नहीं तो चलो मेरे साथ में इनको जल्दी से छिपा देते हैं। आओ आओ आओ। ओ बच्चों, ये देखो मेरे को यहाँ पर कुछ दिखाई दे रहा है। चलो मैं इसको छिपा देता हूँ यहाँ पर। ये देखो इस गुड़िया को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। वाह, यहाँ पर तो ये गुड़िया दिखाई भी नहीं देगी, वो ढूंढ भी नहीं पाएगा। तो ये देखो भी दो गुड़िया और है, चलो इनको भी छिपा देते हैं। ओ बच्चों, मेरे को एक और खतरनाक जगह दिखाई दी, चलो वहाँ पर छिपाते। आओ, ये देखो बच्चों, मैंने इतना अंदर में छुपा दिया है। अभी हमारे पास में लास्ट गुड़िया बाकी है, चलो इसको भी जल्दी से छिपा देते हैं। आओ मेरे साथ में। ओहो हो बच्चों, इधर देखो, इधर भी मेरे को कुछ दिखाई दिया। चलो मैं इसको जल्दी से छिपा देता हूँ। ये देखो, इसके नीचे मैं इसको डाल देता हूँ। वाह, हमारी गुड़िया बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही है। तो चलो मेरे फ्रेंड के पास में चलते हैं, उसको बोलेंगे भाई जल्दी से ढूंढ ले। लेट्स गो। बच्चों मैं आ गया हूँ, देखो सारे खिलौने ढूंढते हैं, जल्दी से आओ। चलो चलो बच्चों, हम भी इसके साथ में चलते हैं, देखते हैं इसको मिलते हैं या नहीं। अरे बच्चों, ये किधर इशारा कर रहा है, चलो देखते हैं इसको क्या दिखाई दिया। ओ नो बच्चों, इसको तो गुड़िया मिल गई। ये देखो, वाह, गुड़िया को कांटे लग गए। ओ नो, गुड़िया को तो कांटे लग गए। अभी तो दो गुड़िया और ढूंढनी है, उनको तो ढूंढ ले। अगर वो इसको मिल जाएगी उसके बाद में अपन दूसरे खिलौने के साथ में खेलेंगे। चलो देखते हैं इसको मिलते हैं या नहीं। ओ बच्चों, इसको और कुछ दिखाई दिया। ये देखो, ओ नो, इसको तो ये दूसरी वाली गुड़िया भी मिल गई। ये देखो, दो गुड़िया मिल गई इसको। तो अभी लास्ट गुड़िया और बाकी है, चलो देखते हैं वो इसको मिलती है या नहीं। चलो हम भी इसका पीछा करते हैं। अरे बच्चों, ये किधर इशारा कर रहा है यार, इसको तो तीनों गुड़िया मिल गई यार। ये देखो, इसको लास्ट वाली भी दिख गई। ये देखो, ये रही। ओ नो, इसको भी कांटे लग गई। ये देखो, गुड़िया को तो काफी ज्यादा कांटे लग गए। चलो जल्दी से इसको निकाल दिया इसने। ये देखो, ये तो जीत गया। चलो अभी दूसरे गेम खेलते हैं, गुड़िया को घर पे लेके चलते हैं। तो ये देखो बच्चों, हम गुड़िया को ढूंढ के आ गए हैं। अभी अपन इन सब के साथ में खेलेंगे। ये देखो, ये क्या है, ये तो डंपर है। चलो इसको चलाते हैं। चलो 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 चलो, वाह, मजा आ गया। ये देखो, ये स्कूल बस, चलो इसको चलाते हैं। चलो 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 चलो, वाह। ये देखो, ये हमारा सबसे प्यारा वाला डंपर, चलो इसको चलाते हैं। चलो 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 चलो, वाह। ये देखो, ये हमारी सबसे बड़ी ट्रक है, चलो इसको चलाते हैं। चलो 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 चलो, वाह। इसको इधर लेके आते हैं। ये देखो, यहाँ पर तो जिससे भी से काम चल रहा है, चलो अपन भी थोड़ा सा काम कर लेते हैं। चलो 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 चलो, ये देखो, वाह। ये देखो बच्चों, कितना मजा आ रहा है। चलो अभी अपन इसके अंदर भी डाल देते हैं। वाह, ये देखो, हमने तो इतना सारा जिससे भी से काम कर लिया। चलो अभी इस ट्रक को वापस रैंप पे चलाते हैं। चलो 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 चलो, जल्दी से इसको खाली कर देते हैं। ये देखो, वाह। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। ये देखो हमारा ट्रैक्टर, चलो इसको चलाते हैं। चलो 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 चलो, वाह। ये देखो, इसको भी इसके अंदर रख देते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, ये क्या है। ओ वाह, ये तो रेड कलर की बस है, चलो इसको चलाते हैं। ये देखो, वाह वाह, मजा आ गया। ओ ये देखो, यहाँ पर तो एक और जैसे भी है। ओ नो, ये तो टूट गई, चलो इसको यहाँ रख देते हैं। ओ बच्चों, ये देखो, ये क्या है। ओ हो, ये तो डोरेमोन है, देखो ये कितना प्यारा है। वाह, चलो इसको भी गुड़िया के पास में रख देते हैं। चलो, अरे बच्चों इधर देखो, ये इधर क्या है। वाह, चलो इससे थोड़ा सा खेलते हैं। 1 2, वाह, मजा आ गया। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या हो रहा है। ओ नो बच्चों, ये देखो, ये तो जानवर है यार। ये देखो, ये तो पता नहीं कुछ गंदे काम कर रहे हैं। वाह, चलो इनको भी हमारे पास में ले लेते हैं। चलो इनको भी खड्डे में डाल देते हैं। चलो चलो चलो, वाह, मजा आ गया। ओ नो, इधर तो एक्सीडेंट हो गया। चलो इन दोनों को भी हमारे साथ में ले लेते हैं। चलो चलो चलो, ये देखो, वाह, इनको भी इस खड्डे में डाल देते हैं। ये देखो बच्चों, कितने सारे खिलौने हैं हमारे पास में, तो पूरा खड्डा खिलौने से फुल भर गया। वाह, चलो बच्चों, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय।